क्या बताना चाहते हैं कि दवाई लेनी चाहिए खांसी? बिल्कुल लेनी चाहिए। और कितनी दवाइयां आपने पी थी इससे पहले, कितने लोगों ने दी थी? उससे पहले मैंने दवाइयां खांसी की ली, टैबलेट ली खाने की, निमोलाइज करा और स्टीम करी। और भी डॉक्टर से दवाइयां ली, एडवाइस लिया आपने, लेकिन ठीक आपका इसी से हुआ है। चलिए, थैंक यू सो मच। मैं मैम के साथ हूँ और मैम को बहुत रिलीफ हुआ है। इनको दवाइयों की कमी नहीं है, लेकिन दवाइयां रियली इनको रिजल्ट दी हैं। थैंक यू मैम।